क्या क्या दिक्कत होती है इसमें आपको सर्वाइकल में? मेरे को बस यही दिक्कत होती है, थोड़े चक्कर आ जाते हैं। चक्कर आते हैं और ये सारा टाइट हो गया है, ये कैल्शियम जम गया सारा। ये देख रहे हो हड्डियाँ बिल्कुल आपका C4 C5 और T1 T2 ये सारा जम गया, ये जकड़ गया पूरी। ये बैठने का रिलैक्स छोड़ो, छोड़ो रिलैक्स, छोड़ो टेंशन, छोड़ो छोड़ो बस, छोड़ो छोड़ो बस, छोड़ो बस बस। हूँ अब गर्दन सीधी, नीचे झुक कर लूज छोड़ दो। कितनी खुल गई? कोई दर्द? अब चेक करो, खुल गई ना? कैसी लग रही है? गर्दन घुमाओ, पूरी रोटेट करो, गर्दन को रोटेट करो, घुमाओ गर्दन को, ऐसे घुमाओ घुमाओ। अब देखो कोई दर्द, कहीं कोई स्टिफनेस? खुल गई पूरी? कैसा लग रहा? ठीक है भैया, वो तो कल अभी भी तो ऐसा लग रहा हो ना, खुल गई जैसे? हाँ, चटक तो गई सारी। हो गई ना नॉर्मल? ओके मेरी बहना।